नमस्कार। वीकली रीडिंग लेके आई हूँ। आई डू रीडिंग्स फॉर ट्विन फ्लेम्स इन सेपरेशन और इन challenges. मैं ही यशी नहीं कहती हूँ, मैं काउंटर पार्ट कहती हूँ। ये readings are mainly the energies and we should not fully dependent on them. Okay, energies, because energies can change time to time, so little bit be practical in life. अगर आपने कुछ गलत किया है, बैठ के सोचिए कि क्या गलत हुआ है। हर चीज़ को एनालाइज करिए, अपने बिहेवियर को एनालाइज करिए। कई बार हम सोचते हैं कि हम तो हमेशा ठीक होते हैं, दूसरा इंसान गलत है, वो गलत होता है। हमको अपना बैठ के बिहेवियर एनालाइज कर लेना चाहिए एंड देखना चाहिए कि क्या हम वहाँ पे क्या ठीक कर सकते थे, और उसके लिए जहाँ हमारी गलती होती है हमको माफ़ी मांग लेनी चाहिए एंड वी शुड देन ट्राई टू सॉर्ट इट आउट। जो इंसान ये सोचता है कि वो हमेशा ठीक है, दैट पर्सन कैन नॉट प्रोग्रेस एट ऑल इन लाइफ, बिकॉज देन देयर इज नो रूम टू टू इम्प्रूवमेंट ना उसकी नज़र में। ओके, देखते हैं रीडिंग हमको किस रुख लेके चलती है। जैसे मैंने पिछले फ्यू टाइम्स बोला था कि मैं फ्यू वीक्स रीडिंग नहीं कर पाऊँगी, तो आई होप you guys will forgive me for that. Okay, so okay, you are guarded, cautious, afraid, apprehensive about something. So see where you are guarded, you know, um, apprehensive, you know, whatever. आपको realizations हो रहा है, understanding हो रही है, awakenings हो रही है कि ये spiritual connection है. Okay, so there's a deep love, it's a soulmate, so it is a spiritual connection. So you are getting the realization and you are seeing the beauty of this connection. Okay, it's charming, it's graceful, it's luxurious. Even though आपकी separation, fighting, back and forth वो सब होता है, लेकिन फिर भी वो spiritual awakening के बाद जो वो beauty होती है वो आपको नज़र आ रही है। ठीक है, तो that's what it is. Let me see कि मैसेजेस ऑफ लव ऑरिकल्स हमको क्या मैसेज देना चाहते हैं। छोटी रीडिंग होती है एज यूजुअल, मेरी लंबी रीडिंग्स नहीं करती हूँ मैं। दिस रिलेशन इज मूविंग टुवर्ड्स सेक्रेट यूनियन। one person is giving too much in this relationship, shayad, you know, children are important to this partnership. Maybe you have children with that person, so maybe children are important to this person, and maybe there's a third party with whom the connection is totally strictly sexual. Okay, so strange आ रहा है। जिस पर्सन के साथ आपका कनेक्शन स्ट्रिक्टली सेक्सुअल है, शायद उसके साथ द चिल्ड्रन आर इन्वॉल्व, don't know. So you guys have to balance, you guys have to look at your situations separately and balance and say what it means for you guys. Okay, एक्सेप्टेंस, एवरीथिंग हैपन्स फॉर अ रीज़न। अगर आप सेपरेशन पीरियड में हैं तो एक्सेप्ट कर लीजिए, एवरीथिंग हैपन उसकी मर्जी से होता है जो भी होता है। सो डोंट कीप बीटिंग योरसेल्फ एंड से मैं ऐसा कर लेती तो ऐसा हो जाता, मैं ऐसा कर ली तो ऐसा हो जाता। होना वही था जो हुआ है या होना चाहिए, एज पर यूनिवर्स के प्लान से होना हुआ होगा। ओके, हिडन ट्रूथ ऑफ ऑरिकल, फिर देखते हैं हमको क्या कहना चाहते हैं। लेट्स सी इट। Okay, right, so somebody is telling you, I know that I crossed the limit with you, I regret lying to you. Maybe उन्होंने आपसे कुछ झूठ बोला होगा, झूठ शायद ना भी बोला होगा, मे बी दे हैव बीन इकोनॉमिकल विद द ट्रूथ, या झूठ भी बोला होगा, ये आपको मालूम होगा। आई लेफ्ट यू बिफोर यू कुड लीव मी, जैसे आपको झूठ का पता चला, उनको पता चला कि आपको उस झूठ का पता है, तो दे लेफ्ट यू। सो कहते ना, तुम मुझसे दूर चले जाना ना मैं तुमसे दूर चली जाऊँगी वाला हिस्सा हो गया यहाँ पे। माई लाइफ इज़ नॉट एज टुगेदर इट सीम्स। सो शायद आपको लगता होगी वो बहुत खुश है, अपनी मर्जी से रिश्ते में बैठा है, बराबर। आई विश आई कुड शेयर माई गुड न्यूज़ विद यू। कुछ गुड न्यूज़ होगी जो आपसे शेयर करना चाहते होंगे,
बिकॉज आप सेपरेशन पीरियड में हैं तो नहीं हो पा रहा होगा. सो दैट वुड बी. आप सेपरेशन में हैं तो देखते हैं कि एनर्जेटिकली वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं. सो लेट्स सी दैट. I'm trying to do an honorable thing. I just got sidetracked. I can't give up on my responsibilities right now. उनकी responsibilities होंगी कोई जो give up नहीं कर पाए. It's really hard for me to open up. So कुछ होगा उनकी ज़िंदगी का एक हिस्सा जो वो शायद आपसे खुलकर नहीं कह पा रहे हो. एक कार्ड और ले लूँगी, देखते हैं. You are never far from my mind. आप मेरे दिलो दिमाग से दूर नहीं हैं. ओके, सो ये थी वीक 29th of November की रीडिंग. 4th of December को there's gonna be eclipse, I believe. I have not done any workings on it, but all I am saying to you guys कि जब भी ऐसी चीज़ें होती हैं तो प्लीज़ वनरेबल ना हो जाए कीजिए. ये सोचा कीजिए कि अगर आज मैं ट्रिगर हो गया या हो गई तो डजेंट मैटर बिकॉज the stars are playing in that way. So we don't have to like get totally shattered about it. ठीक है, हमेशा की तरह प्यार बांटते जाइए. ट्विन फ्लेम्स सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ हर किसी को अनकंडीशनल अनट्रेडिशनल टाइप ऑफ कनेक्शंस और प्यार सिखाने आए हैं. जब मैं कहती हूँ अनट्रेडिशनल से मेरा मतलब है कि मे बी यू आर इन 40s 50s 60s when you found your twin and that connection will be untraditional for a lot of people. कि अरे इस उम्र में ये क्या. You could have a lot of age difference. One could be 60, another one could be 40. So that's untraditional connection. You could be coming from different religions altogether. One could be Christian, one could be Buddhist. Yeah, you could be living, poles apart, different continents altogether. So आप twin flame जो है एक तो वो प्यार बिखेरने आया है. अनकंडीशनल लव इन दिस वर्ल्ड. दैट्स योर जॉब. कैरी ऑन. वेदर यू आर इनसाइड लाफिंग और क्राइंग डज नॉट मैटर. आपका एक जो काम है वो आपको करते जाना है. ओके, विदाउट क्वेश्चनिंग द यूनिवर्स और गॉड. सो दैट यू हैव टू डू. दैट मीन्स उसको करने के लिए यू हैव टू लव योर सेल्फ. ऑलराइट, सो प्यार बिखेरते जाइए यार. नेक्स्ट टाइम के लिए जब भी आपसे रीडिंग के लिए मिलूँगी तब तक के लिए नमस्ते एंड आई लव यू ऑल. बाय बाय.